सर्दियों में ठंडी हवा जैसे जैसे तेज होती जाती है वैसे वैसे हमारे शरीर को अंदर से गर्म रखने वाली चीजों की जरूरत भी बढ़ जाती है। ऐसे में अगर एक ऐसा देसी नुस्खा मिल जाए जो आपकी इम्यूनिटी को भी मजबूत करे और ठंड से तुरंत राहत भी दे तो जी हाँ, सर्दियों में गर्म दूध में हल्दी और गुड़ मिलाकर पीना बिल्कुल ऐसा ही कारगर उपाय है। हल्दी के एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीवायरल गुण जब गुड़ की गर्म तासीर और दूध के पोषण से मिलते हैं तो यह हेल्दी ड्रिंक बन जाता है। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम समझेंगे कि हल्दी गुड़ दूध शरीर पर कैसे असर करता है, इससे खांसी और सर्दी क्यों भागती है और इसे पीने का सही तरीका क्या है। हल्दी को आयुर्वेद में प्राकृतिक एंटीबायोटिक भी कहा गया है। इसमें मौजूद कर्क्यूमिन शरीर की सूजन को कम करता है, बैक्टीरिया और वायरस से लड़ने की क्षमता बढ़ाता है और गले की खुजली व खांसी में तुरंत राहत देता है। हल्दी शरीर को अंदर से गर्म भी रखती है और रेस्पिरेटरी सिस्टम को साफ रखने में भी मदद करती है। वहीं दूसरी ओर गुड़ की तासीर गर्म होती है जो ठंड में शरीर को तुरंत हीट प्रोवाइड करता है। गुड़ आयरन और मिनरल से भरपूर होते हैं जिससे यह शरीर की थकान दूर करते हैं और एनर्जी देते हैं। गुड़ बलगम को ढीला करता है जिससे चेस्ट कंजेशन कम होता है और सांस लेना आसान होता है। जब हल्दी और गुड़ को गर्म दूध में मिलाकर पिया जाता है तो यह ड्रिंक एक इम्यूनिटी बूस्टर मेडिसिन की तरह काम करता है। दूध शरीर को कैल्शियम, प्रोटीन और विटामिन देता है जो ठंड के मौसम में मांसपेशियों को मजबूत और एक्टिव बनाए रखता है। अगर आप रात को सोने से पहले हल्दी गुड़ वाला दूध पीते हैं तो यह शरीर को रिलैक्स करता है, नींद बेहतर बनाता है और सुबह उठकर आपको एक हल्का और एनर्जेटिक महसूस कराता है। जिन लोगों को अक्सर खांसी जुकाम हो जाता है उनके लिए यह रोजाना पीना बेहद फायदेमंद माना जाता है। इस सुपर हेल्दी ड्रिंक को बनाने के लिए पहले 1 गिलास दूध गर्म करें। अब इसमें लगभग आधा चम्मच हल्दी पाउडर और स्वाद के अनुसार गुड़ शामिल करें। अगर चाहे तो चुटकी भर काली मिर्च पाउडर या अदरक भी मिला सकते हैं जिससे हल्दी का असर और बढ़ जाता है। अच्छी तरह मिलाकर इसे सुबह या रात को ही पिए, लेकिन सोने से पहले पीना ज्यादा असरदार माना जाता है। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।